हेलो स्टूडेंट्स, आज नाइन्थ क्लास का चैप्टर टू द रोड नॉट टेकन। दिस इज ए वेरी वेल नोन पोएम, इज अबाउट मेकिंग चॉइसेस एंड द चॉइसेस दैट सेव अस। ये हमारी इच्छाएं हैं, हमारी जो चॉइसेस हैं वही हमारे पर्सनालिटी को सेव करती है। इस राइटर है रॉबर्ट फ्रॉस्ट, इज एन अमेरिकन पोएट हु राइट्स सिंपली, सामान्य रूप से लिखते हैं, सामान्य भाषा में लिखते हैं, बट इनसाइटफुली अबाउट कॉमन ऑर्डिनरी एक्सपीरियंसेस, जो सामान्य अनुभव है उसके आधार पर एक सामान्य कविताएं लिखते हैं, बट उनकी कविताएं poems are very useful, it is very interesting, very useful poem. Whenever we go anywhere in our life, we have to decide something, we have to choose something. There are many alternatives, from them we have to choose any one. Now we should discuss the matter of this poem. Two roads diverged in yellow wood, and sorry I could not drive a boat, and be one traveler long I stood, and looked down one as far as I could, to where it went in the undergrowth. Writer एक दो राह पर खड़ा है। Writer says that दो रोड जो जंगल में, येलो वुड मीन्स ये ऑटम सीजन में पत्ते पीले पड़े हुए हैं, वहाँ अलग अलग हो रही हैं दो सड़कें। Writer says कि मैं केवल एक ही रास्ते पर ट्रेवल कर सकता हूँ, एक ट्रैवलर की तरह मैं वहाँ पर खड़ा रहा, लॉन्ग आई स्टूड बहुत देर तक खड़ा रहा, एंड लुक्ड डाउन वन, एक रास्ते को नीचे देखा जितना देख सकता था, फार एज आई कुड, टू वेयर इट वेंट इन द अंडरवर्ल्ड, ये जंगल में कहाँ तक गई है, झुकी हुई है, मुड़ी हुई है। डिसीजन की स्थिति में नहीं है, वेट इज नॉट इन जजिंग पोजिशन, असमंजस की स्थिति है कि किस दो रास्ते में से किस रास्ते पर जाए। हमारे सामने बहुत सारी चॉइसेज होती हैं, विकल्प होते हैं, अल्टरनेट्स होते हैं, उसमें से हमें किसी एक को चुनना होता है। राइटर की वही स्थिति है असमंजस की। देन टू द अदर जस्ट एज फेयर एंड हैविंग परहैप्स द बेटर क्लेम, और तब मैंने दूसरा लिया कि जो एक निष्पक्ष भाव से, जो जिसका जो अच्छा लगा, शायद अच्छा लगा, अच्छा था, उस रास्ते पर बढ़ा। बिकॉज इट वॉज ग्रासी एंड वॉन्टेड टू बियर, क्योंकि ये घास वाला रास्ता, जिस पर घास हो उस पर चलने में आसानी होती है, जिस पर चला नहीं गया था, वॉन्टेड बियर मीन्स जिसका प्रयोग नहीं किया जा गया था। So the dippy as for the passing there had warned them really about the same, और दोनों वास्तव में दोनों पर एक जो दोनों में से एक पर कम चला गया था, and both that morning equally lay in leaves no step had trodden fly, दोनों रास्ते पर सुबह में कोई नहीं गया हुआ था, वो पाँव से उसके पत्ते नहीं कुचले हुए थे, रास्ते पर जो पत्ता पड़ा हुआ था वो आई केव द फर्स्ट फॉर एन अदर डे, दूसरे दिन मैंने पहले वाले पर रखा कदम, एट नोइंग हाउ वे लीड्स ऑन टू वे आई डाउटेड इफ आई शुड नेवर कम बैक, जानते हुए कि संदेह भी था, जानता भी था कि मैं इस रास्ते पर पुनः नहीं लौट सकता। Whenever you decide to go anywhere or choose anything,
from different choices, from different alternates, then you will have to take a right decision. It is a very difficult task because no one can return back from the second path. Suppose you have decided to learn something, you have desired to be a doctor and you have took path for that and you will prepare for that, then you will have no chance to be an artist, it may be, and your decision cannot be converted again because it will take a long time. So whenever we should decide anything, we should think over that very properly. Next, I shall be telling this with a sigh. Somewhere ages and ages hence, two road diverge in wood. Kavi kehta hai ki jugon se do raste hote hain har jungle. Jungle means it is symbolic word. Woods represents the world. Wherever there are a lot of difficulties might reach and we have to take decisions. But writer says that I took that one less traveled by and that has made all differences. Or last mein kabhi batata hai ki maine apna na batata ki maine us raste ko apnaya, us sarak ko apnaya jis par kam log chale the. Very interesting point, made all the difference. All people like to go over easy path. They took easy path and this choice makes them very simple. Gandhi decided to take less travel path. Nehru decided to take less travel path. That path was very difficult to take, but they took and fight for freedom. All people cannot do so. It was a hard decision. In a simple or a special way, you will think no matter what you think. What is difference? It is very difficult to choose less travel path. इस पर सभी महान लोगों को आप देखेंगे तो उनका रास्ता कुछ अलग था जो उनको अलग बनाया. और ये डिसीजन ही हमारी है, हमारी जो च्वाइसेज हैं वो भी हमारी पर्सनैलिटी को डेवलप करती है. तो ईजी गोइंग पाथ पर जा करके हमने समझे कि हम महान बन सकते हैं, ऐसा कम होता है. हमें हर डिसीजन लेने होते हैं, हमें दूर हर जगह असमंजस की स्थिति होती है, हमारे पास विकल्प होते हैं. हम अपराध की दुनिया में जाएं या हम अच्छी दुनिया में जाएं, हम प्रशासन की दुनिया में भी हमारा जीवन हम चुन सकते हैं. बट दुनिया उन्हीं को याद रखती है जो हर डिसीजन लेते हैं, जो उन रास्तों पर चलते हैं. सिंपल वर्ड्स हैं, सम वर्ड्स हैं. यहाँ देखें अल्टरनेटिव्स मीन्स विकल्प, चॉइसेस मीन्स चुनाव, लुक डाउन नीचे देखा, अंडर ग्रोथ हिंदी वर्ड छोटा जन, फियर एज यू नो निष्पक्ष, क्लेम दावा, वांटेड बियर प्रयोग नहीं किया गया, ट्रॉटिंग मांस से कुचली गई, साई मीन्स आवरना. मीन्स टू वर्ड्स आर डिफरेंट आई थिंक. वांटेड बियर योग में नहीं किया गया और लुक डाउन. अब नाउ यू विल राइट द समरी. आई थिंक यू हैव सम प्रॉब्लम्स मे बी, एंड इफ यू फील एनी प्रॉब्लम कंसल्ट टू माय ओन नंबर एंड यू विल राइट समरी एंड ट्राई टू डू क्वेश्चन आंसर्स. इट इज नॉट फॉर
only teaching, it is also important how much you apply this in your life. Very fruitful, very lessonful, very useful. Whenever you go to choose anything, must think properly. This world is as like a jungle, as like a wood, and no one knows where should go, but whenever you think properly, you will have path, you will have road to take. Always take less, try to take less travel, it will make you great. That's all. Thank you.